बड़ी खबर तमिलनाडु से आ रही है, जहां जहरीली सिरप कांड में बड़ा खुलासा हुआ है। विस्तार न्यूज के पास सिरप कंपनी के मालिक का फोटो लगा है। रंगनाथन गोविंदन का फोटो मिला है, जो कि इस कंपनी का श्रीसन फार्मास्यूटिकल का मालिक है। चेन्नई का रहने वाला है रंगनाथन गोविंदन। एमपीएसआईटी रंगनाथन के घर पर पहुंची है। रंगनाथन का पता बताने वाले को 20,000 रुपए का इनाम देने की बात कही गई है। मध्य प्रदेश एसआईटी की टीम ने इनाम घोषित किया है, यानी जिस कंपनी में ये सिरप बनी उस कंपनी के मालिक का फोटो विस्तार न्यूज के पास है। जहरीली सिरप कांड में ये बड़ा खुलासा आपको बता रहे हैं। विस्तार न्यूज के पास सिरप कंपनी के मालिक का फोटो है और रंगनाथन गोविंदन इस कंपनी का मालिक है। कंपनी का नाम श्रीसन फार्मास्यूटिकल है, जो कि चेन्नई के कांचीपुरम में है। चेन्नई का रहने वाला ये रंगनाथन गोविंदन बताया जा रहा है। एमपीएसआईटी रंगनाथन के घर पर पहुंची हुई है और रंगनाथन फिलहाल फरार है। जो भी रंगनाथन का पता बताएगा उसे 20,000 रुपए का इनाम दिया जाएगा। मध्य प्रदेश की एसआईटी टीम ने यह इनाम की घोषणा की है। रंगनाथन गोविंदन इस व्यक्ति का नाम है, जो श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी, जो कि तमिलनाडु के कांचीपुरम में स्थित है, जो कि चेन्नई से 50 किलोमीटर दूर है, वहां पर यह कंपनी है और यही कंपनी रंगनाथन गोविंदन चला रहा था। उसके घर के बाहर मध्य प्रदेश एसआईटी की टीम ने नोटिस चस्पा किया है और जो भी व्यक्ति रंगनाथन गोविंदन का पता बताएगा उसको इनाम भी मध्य प्रदेश एसआईटी की टीम देगी। इनाम इसलिए दे रही है क्योंकि यह व्यक्ति अभी फरार है। रंगनाथन गोविंदन तक एसआईटी की टीम पहुंचने की कोशिश लगातार कर रही है। कोल्ड्रिफ्ट कंपनी का यह मालिक है, जो कंपनी चेन्नई के कांचीपुरम, यानी चेन्नई से 50 किलोमीटर दूर कांचीपुरम में स्थित है। और इसी कंपनी की सिरप पहले जबलपुर आई थी। जबलपुर में 600 बॉटल्स का स्टॉक आया। जबलपुर से स्टॉक छिंदवाड़ा भेजा गया, जहां पर डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ये दवाइयां लिखी और जब ये दवाइयां बच्चों को दी गई तो उनकी किडनी ने काम करना बंद कर दिया। अब तक इस मामले में 21 बच्चों ने दम तोड़ दिया है और रंगनाथन गोविंदन की कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल की वजह से ही इन सभी बच्चों की मौत हुई है। यही कंपनी जिम्मेदार है। इसी कोल्ड्रिफ्ट कंपनी की सिरप पीने से सभी बच्चों ने दम तोड़ा है। हमारे साथ कांचीपुरम से नितेश गर्ग जुड़ गए। नितेश, रंगनाथन गोविंदन का फोटो तो मिल गया है, लेकिन इस व्यक्ति तक पहुंचना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसने जो काम किया है वो माफी के लायक नहीं है। फिलहाल एसआईटी की जो प्रक्रिया है, जो कार्रवाई है, वो कहां तक पहुंची है और फिलहाल इनाम भी घोषित किया गया है। नितेश। बिल्कुल, देखिए, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम तमिलनाडु पहुंच गई है। ये मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के सबसे पहले चैनल के तौर पर विस्तार न्यूज ने बताया था। हमारी कोशिश थी कि हम लगातार इनके मूवमेंट्स पर नजर रखें, तमाम गतिविधियों को जुटाएं और तमाम उन पीड़ित परिवारों के साथ, उनके परिजनों के साथ पूरे प्रदेश तक पहुंचाएं। और जो 21 बच्चों का अभी आंकड़ा और बढ़ता जा रहा है, जो तमाम बच्चों का ये हत्यारा है, जिस श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी का मालिक है, उसकी पहली तस्वीर विस्तार न्यूज दिखा रहा है। हमारे सहयोगी विवेक पांडे की सोर्सेज से ये तमाम जानकारियां सामने आई हैं। और देखिए, ये कोल्ड्रिफ्ट जो सिरप था, यही वो शख्स है जो पूरे कंपनी का परिचालन कर रहा था। 1 तारीख तक जब तमाम बच्चे दम तोड़ रहे थे, तब ये जो है यहाँ बैठकर अपनी फैक्ट्री चला रहा था, एक्सप्लेनेशन देने की तैयारी कर रहा था। लेकिन जैसे ही इसको पता चला कि मध्य प्रदेश में एफआईआर दर्ज हो गई है, ये उसी एफआईआर की बिना पर ये पूरा जो है जो एक्शन है वो लिया गया है। क्या एक्शन एक लिया गया है हिमांशु? सबसे बड़ी बात है कि 20,000 रुपए का इनाम घोषित किया गया है। यानी कि आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं पुलिस ने जो है एक संजीदा कदम उठाया है और इसे आप लुकआउट सर्कुलर के तौर पर देख सकते हैं कि जैसे ही आप आरोपी को देखिए, जैसे ही आप इस शख्स को देखिए, हमें सूचित करिए। इसलिए जो है इस कार्रवाई को और आगे बढ़ा दिया गया है। ये रंगराजन 73 साल का है, जो हमारी जानकारी सामने आई है। रंगनाथन 73 साल इसकी उम्र है और ये 1 तारीख तक बैठकर तमाम चीजें कर रहा था। जो तमाम 4 ठिकाने थे वो फेक थे। आखिरकार जो है एसआईटी ने इन्वेस्टिगेट किया और जो यहाँ पर है वो पहुंची। और सबसे बड़ी बात हिमांशु मैं बता दूं, जो जानकारी है वहां पर डीबीआर की भी तलाश की गई है। जो अभी ताजा जानकारी हाथ लगी है, वहां पर डीबीआर को खंगाला गया, देखा गया है कि ये लोग कब निकले हैं अपने घर से, क्या कुछ किया है। ये उसका रेसिडेंस है
बिल्कुल गोपनीय तरीके से ये वहां पर चेन्नई में रह रहा था। इसके साथ ही देखा जा सकता है कि जो सो कॉज नोटिस जारी किया गया है वो भी रंगनाथन रानी जो ये घर है उसके सामने लगाया गया है। ताला साफ तौर पर बंद देखा जा सकता है। जिस तरीके से फैक्ट्री के बाहर ये ताला लगाकर गया था उसी तरीके से इसने घर के बिल्कुल सामने नितेश, भी ताला जड़ जैसा दिया है आपने और अपनी एक-एक पहली नहीं, लाइन में कहा दो-दो था दरवाजे कि बंद 21 मौतों के हत्यारे, 21 मौतों के जिम्मेदार इस व्यक्ति तक पहुंचना बहुत जरूरी है और मध्य प्रदेश की एसआईटी ने इस और कार्रवाई करनी शुरू कर दी है। आपने तमाम अपडेट्स बताए हैं, आप कांचीपुरम में मौजूद हैं, हर एक अपडेट दर्शकों को पहुंचा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नितेश आपका तमाम जानकारी के लिए।